ये ग्रैंड विटारा डेल्टा है। इस गाड़ी में पीछे से मुझे एक ची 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 जैसे बेल्ट घिसता है उस प्रकार की आवाज़ आ रही थी। तो मैंने फिर उसमें टायर को, स्टेपनी को उल्टा लगा दिया है, बस उसका डायरेक्शन चेंज कर दिया है, तो वो आवाज़ ख़त्म हो गई है। मैं दिखाना चाहूँगा, बस मैंने डायरेक्शन चेंज कर दिया। ये ऊपर के साइड था, इसको मैंने नीचे कर दिया है, अब आवाज़ ख़त्म हो गई।